एक तोता था और एक किसान था। तोते के बहुत सारे बच्चे थे। किसान ने जो अमरूद का पेड़ लगाया था, तोते के बच्चे उसी अमरूद के पेड़ से रोज अमरूद खाते और खूब मस्ती करते थे। तभी एक दिन तोता बहुत बीमार हो जाता है। फिर एक दिन उसकी मृत्यु हो जाती है। बच्चे बहुत रोते हैं। बिन माँ के बच्चों के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो।